अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ अचार गोश्त की रेसिपी शेयर करूंगी कि किस तरह से आसानी के साथ आप अचार गोश्त बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही मज़ेदार बनता है। इसको काफ़ी कोशिश की है कि मैंने आसान करके आपको सिखाऊं ताकि आप जल्दी से झटपट ये अचार गोश्त तैयार कर सकें। तो इसको मैं बताती हूँ कि इसके लिए किन किन चीज़ों की आपको ज़रूरत होगी। जी, तो अचार गोश्त के लिए हमने 1 किलो गोश्त ले लिया, इसको धो के साफ़ करके रख लिया है। 2 मीडियम साइज़ की प्याज है, इनको स्लाइस कर लिया है। ये अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आप 6 लें मिर्चें या 4 लें, ये आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पे 7-8 मिर्चें ली हैं, इसको कट लगा लिए हैं बीच में से। इस तरह मिर्चों को खोल के इनमें से इसके बीज रिमूव कर दिए और इस तरह कट लगा के साफ़ करके इनको रख लिए, बीज निकाल के। 2 टेबलस्पून हरा धनिया कटा हुआ है। यहाँ 2 टमाटरों की मैंने पेस्ट बनाई है और 2 टमाटर वैसे ही मैंने चॉप करके इसके अंदर ही काट दिए हैं। 3 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। और ये मसालों पे आते हैं। इसके अंदर जो मसाला अचार गोश्त में इस्तेमाल होगा, 1 टेबलस्पून साबुत धनिया है और ये तकरीबन 1.5 टीस्पून है सफ़ेद ज़ीरा। राई 1 टीस्पून है। हाफ़ टी स्पून मेथी दाना है। हाफ़ टी स्पून कलौंजी है। और यह गरम मसाला 1/2 टीस्पून है। यहाँ पे ये ब्लैक वाला ज़ीरा है, ये भी 1/2 टीस्पून है। सौंफ 1 टीस्पून भर के लिया है। और ये वो मसाला है जो मैंने आपको इसकी रेसिपी दी हुई है मसाले की अपनी। इसमें लाल वाली मिर्चें, धनिया और ज़ीरा, ये तीनों लेके इनको मैंने जैसे एक टीस्पून आप ले लें या एक टेबल स्पून ले लें। इसको पहले रोस्ट करके और इसको फिर मैंने पीस लिया है। ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे चुटकी भर नज़र आ रहा होगा, ये टाटरी है। ये बिल्कुल आपने चुटकी भर इस्तेमाल करनी है। इसके अलावा जाएगी 1.5 टीस्पून नमक, हल्दी जाएगी 1/2 टीस्पून और 1 टीस्पून ये रेड चिली पाउडर है। मिर्चें कम या ज़्यादा आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये सौंफ, ये वाला धनिया, सफ़ेद ज़ीरा, मेथी मेथी नहीं राई, 1 2 3 और ये 4 चीज़ें, और ये ब्लैक ज़ीरा भी और कलौंजी। ये जो अचार के मसाले, इन सबको हम मोटा मोटा पीस लेंगे, ग्राइंड कर लें या हाथ से कूटने वाले में कूट लें। तो ये इसमें ये ब्लैक ज़ीरा, सौंफ, साबुत धनिया, सफ़ेद ज़ीरा, राई, सिर्फ इसको नहीं आपने पीसना क्योंकि इसके पीसने से ये इसका कड़वा सा टेस्ट होता है। इसको छोड़ के आपने ये कलौंजी भी पीस लेनी है और गरम मसाला और टाटरी रहने देना है आपने इसी में। अगर आपकी टाटरी मोटी है तो बेशक इसको भी पीस लीजिए। ये देखिए मैंने मोटा मोटा मसाला पीस लिया है। अब इसके साथ ही ये वाला भी अपना मिक्स कर देंगे और ये मेथी दाना भी मिक्स कर लेंगे और इनको हरी मिर्चों के अंदर भर देंगे। और दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने अपनी तकरीबन 1 कप ऑयल लिया, उसके अंदर मैंने प्याज डाल के ब्राउन होने के लिए रख दी जब तक मैं मिर्चों में मसाला भरूँगी। ये मसाला भरने के लिए इसमें मैं तकरीबन 1.5-2 टेबलस्पून इसके अंदर सिरका ऐड करूँगी। ये देखिए इस तरह सा लिक्विड सा ये बहुत ज़्यादा भी लिक्विड ना हो, इस तरह सा मसाला आपने बना लेना है। और अब ये मिर्चों में भर देंगे। जैसे हमारे प्याज ब्राउन हो गए, हमने इसके अंदर चिकन ऐड कर दिया है और इसको भी हम ब्राउन करेंगे। अच्छा, जैसे ही आपके गोश्त का रंग बदल के हल्का सा लाइट ब्राउन सा हो गया, आपने इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है और 1 मिनट के बाद इसको अच्छे से फ्राई करना है। और 1 मिनट के बाद इसमें नमक, मिर्च और हल्दी डाल देंगे। यहाँ जब हमने मिर्चों में मसाला भरा था तो उस मसाले में हमने अपने जो नमक हमने टोटल लिया हुआ है उसी नमक में से लेके थोड़ा थोड़ा वो आधा नमक भी उस मसाले में शामिल कर लिया था और फिर मिर्चों के अंदर हमने मसाला भरा था। तकरीबन अदरक लहसुन डाल के हमने 1 मिनट फ्राई किया। उसके बाद हमने अब ये नमक, मिर्च, हल्दी डाल दी है इसके अंदर। इसको डाल के मज़ीद हम 1 मिनट फ्राई करेंगे और 1 मिनट के बाद हम अपने टमाटर पेस्ट डाल देंगे। 1 मिनट हो चुका है, हम ये अब अपना ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे जिसमें 2 टमाटरों की पेस्ट और 2 टमाटरों को चॉप किया हुआ है। और अब हम तब तक इसको पकाएंगे जब तक इसका ज़रा मसाला ये पानी खुश्क हो जाएगा थोड़ा सा। जैसे ही थोड़ा सा इसका पानी खुश्क हो, अभी पूरी तरह से पानी नहीं खुश्क हुआ, थोड़ा अभी बाकी है पानी, तो हम इसके अंदर ये बाकी का बचा हुआ मसाला जो मिर्चों में भरा था ये भी इसके अंदर डाल देंगे और इसको 2-3 मिनट के लिए ढक देंगे। ये 2-3 मिनट के बाद हमने इसका ढक्कन खोल दिया है और अब इसको पानी खुश्क करेंगे। ये देखिए इसको अच्छे से हमने भून लिया है, इसका ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसके ऊपर पहले गरम मसाला जो हमने 1/2 टीस्पून रखा था इसके ऊपर छिड़केंगे। गरम मसाला छिड़क दिया। अब इसके ऊपर हरी मिर्चें रखेंगे और हरा धनिया डालेंगे और सिर्फ 2 मिनट के लिए इसको दम देके फिर डिश आउट करके आपको दिखाते हैं।
ये देखिए हमने इसको डिश आउट कर दिया है। बहुत ही मज़े का अचार गोश्त तैयार हुआ है, खाने में भी बहुत टेस्टी। अब आप चाहें इसको गर्मा गर्म नान के साथ खाएं या तड़के वाले चावलों के साथ या पराठे के साथ, ये आपकी चॉइस है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसको ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी वीडियो को लाइक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाएँ ताकि मेरी सारी रेसिपीज़ जैसे जैसे मैं बनाऊँ आप तक पहुँचती रहें। मेरा फेसबुक पे पेज है फूड मैनिया बाय साइमा के नाम से, वहाँ पे भी ज़रूर विज़िट करें और मुझे रेसिपी के मुतालिक कमेंट्स करें। कोई फरमाइश करना चाहते हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर फरमाइश कीजिए। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।